नमस्कार दोस्तों। आज हम आपके लिए एक और वीडियो लेके आ चुके हैं जो कि एक MI Note 10 Pro है। और जो इसमें प्रॉब्लम है वो ये है दोस्तों कि जो रिंगर है वो बज नहीं रहा है। जो फ्रंट कैमरा बैक कैमरा है वो कभी कभी ऑन होता है, कभी नहीं होता है। और जो अपना कॉम्बो जो बोलते हैं, डिस्प्ले बोलते हैं, उसमें भी जो लाइट है वो ब्लिंकिंग होता है, कभी कभी आता है, कभी जाता है, कभी से डेड रहता है, कभी थोड़ा सा हीट करने के बाद चालू हो जाता है। तो चलिए इसमें जो प्रॉब्लम है उसे सॉर्ट आउट करते हैं। और दोस्तों, जब भी आपके पास ऐसा कोई सेट आए रेडमी नोट 10 प्रो या वगैरह, तो अगर उसमें 7150 CPU लगा हो तो डायरेक्टली आप उस CPU को रिवॉल्व करें, उस CPU पे ही टारगेट करें। क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है वो इसकी 7150 CPU IC से ही होती है। क्योंकि एक साथ रिंगर का काम ना करना, जो कॉम्बो है उसका काम ना करना, जो लाइट है उसका काम ना करना, और जो फ्रंट कैमरा बैक कैमरा और जो सेंसर वगैरह है उसका काम नहीं करना, ये डायरेक्टली SM7150 जो CPU होती है वो बहुत छोटी CPU होती है। और ये हीट होने के कारण जल्दी इसका जो बॉल होता है वो ड्राई हो जाता है, जिसके कारण जो अपना सिग्नल है वो प्रॉपर तरीक़ा से बोर्ड के दूसरे IC से कम्युनिकेट करने में असफल हो जाता है, जिससे कि जो प्रॉब्लम है वो क्रिएट होता है। तो चलिए आपको माइक्रोस्कोप में ले चलते हैं और जो इसका CPU रिवॉल्विंग का जो प्रोसेस है उसको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, और कैसे हम लोग जो इसका CPU रिवॉल्व करके इस प्रॉब्लम को फिक्स किए हैं उसको ये पूरी वीडियो की जर्नी में आपको दिखाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो पर बने रहे दोस्तों और देखिए। तो सर्वप्रथम मैं जो है अपना SMD मशीन रखा हूँ, क्विक 857 DW+, और एक अपना स्क्रैपर लिया हूँ। जो हीट है दोस्तों मेरा वो 280 के आसपास है। जो एयर है मेरा वो 2 में रखा हूँ। और स्क्रैपर की सहायता से दोस्तों जो मेरा ब्लैक पेस्ट है उसे मैं धीरे धीरे कटिंग कर लूँगा। और ध्यान ये रहे दोस्तों, कभी भी आपको हीट एक जगह नहीं देना है, और जो हीट है वो 280 के पास ही रहे, और जो एयर है वो 2 के आसपास रहे। हमें टोटली इसका भी ग्लू कटिंग करना है। तो देख सकते हैं कैसे मैंने जो है इसका ग्लू को कटिंग कर रहा हूँ। और वीडियो पर बने रहें और वीडियो लास्ट तक देखें। और यदि वीडियो आपको पसंद आएगी तो जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और वीडियो को भी लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और जो बेल आइकन है दोस्तों उसको भी दबा दीजिए, जिससे कि जब भी मैं ऐसे जो प्रॉब्लम वाली फ़ोन होगी उसका वीडियो डालूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप अपडेट रहें मेरे जो चैनल में वीडियो डलेगा उसके लिए। तो देख सकते हैं दोस्तों जो मेरा CPU है SM7150, उसे मैं कैसे हीट से निकाल रहा हूँ। और ध्यान से देखिए, वीडियो पर बने रहिएगा। तो देख सकते हैं, मुझे कंफर्म करने के लिए दोस्तों कि मेरा CPU जो बॉल है वो अच्छी तरीक़े से जो है मेल्ट हुआ है कि नहीं, इसको कंफर्म करने के लिए मैं जो अगल बगल में उसके आसपास में जितने भी कंपोनेंट लगे होते हैं उसे एक बार हिला के देख लूँगा। यदि वो कंपोनेंट अगर हिल रहा होगा, मतलब कि अगर वो कंपोनेंट का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो डायरेक्टली चला गया होगा, तो मैं डायरेक्टली जो MC या CPU को निकाल सकता हूँ। तो देखिए कितनी आसानी से जो मैंने अपना CPU को निकाल लिया हूँ। और CPU को निकालने का दोस्तों जो प्रोसेस है उसमें मैं पूरा बताया हूँ, ये हीट, एयर और जो कौन सा टूल आपको यूज़ करनी है। तो देख सकते हैं जो है मैं थोड़ा सा येलो पेस्ट लिया और एक आयरन बीट की सहायता से मैं इस जो एक्स्ट्रा पेस्ट है बोर्ड पे लगा हुआ है CPU का उसे कैसे निकाल रहा हूँ। इसी तरीके से आप भी काम कीजिएगा। और जो मैं PPT पेस्ट यूज़ किया दोस्तों वो मैकेनिक का 138 सेल्सियस वाला छोटी वाली डिब्बी है, जिसमें कि जो मेल्टिंग पॉइंट बहुत जल्दी ही थोड़ी सी भी हीट में वो जो मेल्ट हो जाता है। देख सकते हैं थोड़ा सा मैं येलो पेस्ट लिया और थोड़ा सा PPT पेस्ट, दोनों की सहायता से जो मैंने बोर्ड पे एक्स्ट्रा CPU की जो बॉल थी उसे बाहर निकाल लिया है आयरन बीट की सहायता से। तो वीडियो पर बने रहिए और देखिए कैसे जो है मैंने इस वीडियो पे CPU को रिवॉल्व किया है। तो दोस्तों अब मैं एक डिसऑर्डर लूँगा छोटा सा, जिसका नंबर है 0.1 का। और देख सकते हैं कितनी आसानी से जो मैंने एक T12X Pro जो मेरा एक आयरन स्टेशन है उससे मैं जो है अपना PCB के जो CPU बॉल का जो पैड है, जो सरफेस है, उसे कैसे क्लियर कर रहा हूँ। और इसमें दोस्तों कहीं ना कहीं साफ़ करने के बावजूद भी जो है मेरा छोटे छोटे जो ब्लैक पेस्ट के टुकड़े होते हैं वो CPU के अंदर भी ये जो सरफेस रिबॉलिंग वाला होता है वहाँ भी चिपका रहता है। तो आप थोड़ा ध्यान से इस सरफेस को क्लीन कीजिएगा और ध्यान दीजिएगा कि CPU डैमेज ना हो और जो मेरा पैड भी है वो डैमेज ना हो। तो देखिए कितनी आसानी से जो मैंने
एक्स्ट्रा जो बॉल लगे हुए थे बोर्ड पे उसे मैंने डिसऑल्डर और आयरन बिट की सहायता से क्लीन कर लिया है। अब मैं स्क्रैपर लूँगा दोस्तों, और स्क्रैपर से धीरे धीरे जो मेरा ब्लैक पेस्ट सीपीयू के सरफेस पे लगा हुआ है, जो पैड पे लगा हुआ है, जो बोर्ड के पैड पे, उसे मैं क्लीन करूँगा। और क्लीन करते हुए ध्यान ये देना है कि जब भी मैं जो है स्क्रैपर का यूज़ करूँ तो स्क्रैपर कोई भी कंपोनेंट में जाके ना लगे। यदि ऐसा होता है तो दोस्तों आपका जो कंपोनेंट है वो मिसिंग हो जाएगा, और इससे आपको फ़ोन को बनाने में, फ़ोन को रिपेयर करने में एक एक्स्ट्रा दिक्कत आ सकती है। तो ध्यान ये दीजिए, जितना हो सके सेफ्टी से काम कीजिए। और देख सकते हैं कैसे मैंने ब्रश की सहायता से जो है अपना सरफेस को क्लियर कर लिया हूँ। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो मैंने कहा था, यहाँ पे थोड़ी सी जो है अपना ब्लैक पेस्ट का जो है हिस्सा बच चुका है। इसे मैं स्क्रैपर और एसएमडी की थोड़ी थोड़ी हीट देकर निकाल लूँगा। और थोड़ा सा दोस्तों मैं यहाँ पे पीपीटी पेस्ट लूँगा जिसका नंबर है 138 सेल्सियस का। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं येलो पेस्ट भी लूँगा ताकि जो मेरा रिबॉलिंग या फिर कहूँ डिसऑल्डरिंग है वो थोड़ा अच्छे से हो सके, और जो मेरा सीपीयू का पैड है वो लास्ट मेल्टिंग पॉइंट तक चला जाए, ताकि जब भी मैं इसमें सीपीयू को बैठाऊँ तब मेरे को कोई प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े, और हल्की सी हीट में ही जो मेरा सीपीयू है वो बोर्ड से चिपक जाए। तो देख सकते हैं कितनी आसानी से जो मैंने अपना येलो पेस्ट और 138 का जो अपना पीपीटी पेस्ट है उसे बोर्ड पे फैला लिया सीपीयू के पैड पे, जो कि आप देख सकते हैं वीडियो पर। और वीडियो पर लास्ट तक बने रहे दोस्तों, क्योंकि वीडियो का हर एक सेकंड में नॉलेज छिपा है, बस आपको देखने की ज़रूरत है। तो देख सकते हैं कैसे जो है मैंने अपना जो है सीपीयू के बोर्ड का पैड है उसे क्लीन कर रहा हूँ, क्योंकि क्लीनिंग ही मेन है दोस्तों। यदि आपका क्लीनिंग ही बेटर यदि आपका क्लीनिंग ही बेटर नहीं रहेगा तो आप सीपीयू को चाहे कितने भी आसान तरीक़े से या मुश्किल तरीक़े से रिवॉल्व करके बैठाएं, आपका सेट चालू नहीं होगा। यदि आपका जो है क्लीनिंग बेस्ट रहेगा तो आपका सीपीयू जब बैठाओगे तो आपका जो काम भी वो बेस्ट रहेगा, और सेट जो है एक बार में ही चालू होगा, मन में कोई डर भी नहीं होगा। और चूँकि एक SM7150 जो है 7150 जो है एक बहुत छोटी सीपीयू आईसी होती है, जिसका बॉल वर्टिकली हॉरिजॉन्टली टेढ़ा होता है, जिससे कि थोड़ा रिवॉल्विंग भी मुश्किल हो जाता है। लेकिन डरिएगा नहीं, आराम से कीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा अपने काउंटर पे, अपने मार्केट पे, और प्रैक्टिस ही आपको बेस्ट से बेस्ट बनाएगी दोस्तों। हमारे फील्ड में अभी लगातार जो है ग्रोथ करते आ रहा है। अब मैं जो है सीपीयू को क्लीन कर लूँगा, क्योंकि मेरा बोर्ड तो क्लीन हो चुका है। अब चलिए मैं जो है सीपीयू को अपना जो है आईसी होल्डर में रख लूँगा। देख सकते हैं किस तरीके से जो मैंने आईसी होल्डर में रखा, और ये मेरा आईसी होल्डर दोस्तों वो एक मैकेनिक की आईसी होल्डर है। और आप देख सकते हैं कैसे जो है मैंने अपना सीपीयू को आईसी होल्डर में होल्ड कर लिया। और जब यहाँ पे एयर और हीट है दोस्तों, वो हीट को आपको रखना है 250 पे, और जो एयर है उसे 1 पे रखना है, जिससे कि अपना सीपीयू भी ख़राब ना हो। तो देख सकते हैं कितनी आसानी से जो है मैंने स्क्रैपर की सहायता से जो एक्स्ट्रा सीपीयू पर पैड और जो एक्स्ट्रा बॉल्स है, जो एक्स्ट्रा पीपी क्या बोलते हैं अपना ब्लैक पेस्ट है, उसे कैसे क्लीन कर रहा हूँ। इसी तरीके से आप भी अपने जब भी कोई भी फ़ोन आता है ब्लैक पेस्टेड तो क्लीन कर सकते हैं। तो आईसी होल्डर बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि आईसी को होल्ड करने के लिए एक होल्डर आपको चाहिए ही चाहिए, चाहे वो जुगाड़ से बने, चाहे वो प्रॉपर मार्केट से लिया हुआ हो। क्योंकि जब भी आप आईसी पे काम करें सीपीयू पे, तो उसको प्रॉपर होल्ड कीजिएगा, क्योंकि सीपीयू ज़रा सा भी टेढ़ा हुआ या कुछ और डैमेज या ओवर हीटिंग हुआ तो वो ख़राब हो जाएगी। तो इसमें प्रॉब्लम आपको ही फेस करना पड़ेगा, क्योंकि कस्टमर का सेट महंगा भी होता है, एक्सपेंसिव भी होता है, और रिस्क भी होता है। तो डायरेक्टली आपको बोल रहा हूँ एक बेटर काम कीजिएगा, जैसे कि यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि कैसे जो है मैं थोड़ा सा येलो पेस्ट और थोड़ा सा पीपीटी पेस्ट लिया हूँ। ये पीपीटी पेस्ट और येलो पेस्ट इसलिए लिया दोस्तों, जो कि सीपीयू में जो ड्राइनेस बॉल है, जिसके कारण जो है मेरा रिबॉलिंग ढंग से नहीं हो पाएगा, उसको अच्छी तरीके से बॉल्स बनाने के लिए जो है मैं यहाँ पे येलो पेस्ट और पीपीटी पेस्ट का यूज़ कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं, वीडियो पर बने रहिए। जो जो स्टेप मैं फॉलो कर रहा हूँ वो स्टेप आप भी फॉलो करें,
और जो भी आपके काउंटर पे सेट आता है या कुछ और आता है, या फिर ये मॉडल ना आकर कोई और अदर मॉडल आता है, तो जो मेथड है क्लीनिंग का और जो लगाने का, जो रिवॉल्विंग का, वो यही रहेगा। बट आपको बस आपको आइडियल में मैच कराना है और उस तरीक़े से आपको भी काम करना है। देखिए दोस्तों कि मैंने इस वीडियो पे किस तरीक़े से काम किया अपने काउंटर पे। तो दोस्तों एक वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है, तो आशा करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को भी लाइक करेंगे और बेल आइकन को दबा दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि वीडियो बहुत मेहनत से बनती है। और देख सकते हैं कैसे मैंने जो है अपना CPU को रिवॉल्व कर रहा हूँ, जिससे कि मेरा प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। चूँकि ये प्रॉब्लम वाला जो सेट है, ऐसे Redmi Note 10 Pro हो गया, 10T हो गया, बहुत से ऐसे मॉडल्स हैं जो जिसमें 7150 जो है CPU लगा होता है, जैसे कि Poco X2 हो गया। इस मॉडल में भी टच का दिक्कत बहुत ज़्यादा आता है, क्योंकि मैं एक वीडियो भी डाला हूँ अपने चैनल पे, जिस वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसे जाकर देख सकते हैं कि उसमें भी एक 7150 का ही CPU लगा था। उसमें प्रॉब्लम था दोस्तों, टच नॉट वर्किंग है, Poco X2। तो उस Poco X2 का जब मैंने फॉल्ट फाइंडिंग किया था तो उसके CPU से ही दिक्कत आया था। जो कुछ सिग्नल थे या मिसोमोसी रीसेट CSCLK वाला, वो लाइन मिसिंग में था। और यदि टच का एक भी सिग्नल मिसिंग होता है दोस्तों, तो जो मेरा टच है वो काम नहीं करता। तो डायरेक्टली उस मेथड पे हमें CPU पर टारगेट करके CPU को रिवॉल्विंग करना पड़ता है। यहाँ भी सेम मेथड अपनाए हैं। जब भी हमने यहाँ पे कस्टमर का भी कहना ये था कि पहले जो फ्रंट कैमरा था वो चालू नहीं हुआ, और उसके बाद चालू हुआ तो बैक कैमरा चालू नहीं हुआ। कुछ दिन चला, सेट बंद हो गया, उसके बाद अपने आप ही चालू हो गया। और उसके बाद फिर चालू होने के बाद जब मैं कैमरा चेक किया तो कैमरा आ ही नहीं रहता बोला। उसके बाद रिंगर चल रहा था, उसके बाद रिंगर भी अचानक से बंद हो गया। तो यहाँ पे कुछ मिसोमोसी डायरेक्टली से उसका जो सेंस लाइन होती है, जो क्लॉक की लाइन होती है बोलेंगे, या फिर कोई भी सिग्नल की लाइन होती है होते बोलेंगे, वो मिसिंग हो जाता है दोस्तों। क्यों? क्योंकि जो CPU छोटी है, प्लस जो यहाँ पे एक्स्ट्रा काम करेंगे या गेम वगैरह खेलेंगे तो रैम हीट होता है। हीट के कारण जो है मेरा वॉल ड्राइनेस में चला जाता है। इसके कारण जो है मेरा सिग्नल की प्रॉब्लम आती है। उसके बाद मेरा सेट में बहुत सारी प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाता है। तो देख सकते हैं इस वीडियो में मैं कैसे जो है CPU को साफ़ किया, क्लीन किया। अब चलिए दोस्तों, CPU तो मेरा साफ़ हो चुका है। अब स्टेंसिल लेते हैं और PPT पेस्ट लेंगे और इसको रिवॉल्विंग करेंगे। तो रिवॉल्विंग का प्रोसेस क्या रहेगा दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। जो SMD 857 DW+ है, उसमें जो मेरा हीट रहेगा 250 पे रहेगा, एयर रहेगा 0 रहेगा, जिससे कि मेरा जो स्टेंसिल है वो फूलेगा नहीं। यदि आप हीट ज़्यादा रखते हैं, एयर ज़्यादा रखते हैं, तो उसमें आपका स्टेंसिल जो है दोस्तों वो फूल जाएगी। और मेरे पास 7150 का एक प्रॉपर स्टेंसिल है। मैं यूनिवर्सल स्टेंसिल से भी कर सकता हूँ, बट मेरे पास प्रॉपर स्टेंसिल है तो मैं प्रॉपर स्टेंसिल से ही करूँगा। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो मेरा क्या बोलते हैं अपना PPT पेस्ट है, वो मैं लोकल वाला यूज़ कर रहा हूँ। अब लोकल वाला PPT पेस्ट यूज़ करोगे तो प्रॉब्लम क्या आएगी, इस वीडियो में मैं आपको दिखाता हूँ। तो जब भी आप लोकल वाला PPT पेस्ट यूज़ करेंगे दोस्तों, तो उसका जो बॉल है वो छोटी बड़ी होती है, प्रॉपर नहीं हो पाती। देखिए अब कैसे मैं इसमें हीट दे रहा हूँ, हीट देने के बाद जो एक्स्ट्रा बॉल है वो बाहर आती है। ये प्रॉब्लम सभी मेरे टेक्नीशियन भाइयों के साथ होता होगा, जो बिगिनियर्स हैं, जो इस काम में नए नए हैं, जो इस काम को सीख रहे हैं, उनका भी बार बार यही सवाल होता है कि भैया हमारा जो स्टेंसिल फूल जाता है, जो PPT पेस्ट है वो स्टेंसिल से बाहर आ जाता है। बहुत से सवाल होते हैं और ये प्रॉब्लम मैं भी फेस करता हूँ और फेस करते आ रहा हूँ। और इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें ये देख सकते हैं इस वीडियो में। तो देखिए, जब मैंने इसमें हीट दिया तो जो मेरा क्या बोलते हैं बॉल है वो बाहर निकल गया राइट हैंड साइड का। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक कटर लिया, कटर से जो मैंने जो एक्स्ट्रा बॉल्स थे जो CPU में जब मैं इसको रिवॉल्विंग किया स्टेंसिल से, तो जो एक्स्ट्रा बॉल्स दोस्तों उससे मैं एक नया ब्लेड लिया, नया ब्लेड से मैं इसको कटिंग कर लूँगा। और ये ब्लेड है दोस्तों जो मेडिकल ब्लेड बोलते हैं इसको, मेडिकल ब्लेड, ट्यूज़र ब्लेड, ठीक है। इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ। यूज़ करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कैसे जो मैंने इसका जो एक्स्ट्रा बॉल है उससे मैं कटिंग कर रहा हूँ, जिससे कि मेरा जो प्रॉब्लम भी है वो सॉल्व हो जाए और जो मेरा CPU का जो बॉल है वो निखर के आए, वो एकदम गोल गोल आए, ताकि जब भी मैं CPU को बोर्ड में बैठाऊँ तो मेरा फिक्स बैठे। तो कभी भी हमें याद रखना है कि जब भी आप CPU का रिवॉल्विंग करें तो उसका बॉल बराबर होना चाहिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे कहीं पे भी, यहाँ पे जो राइट हैंड साइड में छोटा बड़ा यहाँ पे होल्स दिख रहे हैं, उस होल्स को हमें फिर से रिवॉल्व करना पड़ेगा। मतलब कि जो PPT पेस्ट है उससे फिर से हमें वहाँ पे भरना पड़ेगा, जिससे कि जो हमारा खाली जगह है, खाली बॉल है, वो भी बन सके। तो देख सकते हैं मैं सेकेंड बार अपना PPT पेस्ट अप्लाई कर रहा हूँ, जिससे कि जो एक्स्ट्रा जहाँ पे बॉल नहीं बना था वो बॉल बन जाए। तो देखिए मैं भी
टिश्यू पेपर की सहायता से उसे क्लीन किया और यहाँ पे फिर से मैं हीट देने जा रहा हूँ। अब मेरे को दोस्तों मैं 250 रखा था, अब मेरे को 230 के आसपास रखना है हीट जो है। तो देखिए कितनी आसानी से मेरा रिबॉलिंग होते जा रहा है। और यहाँ पे मेरे को फिर भी ध्यान देना पड़ेगा कि जो मेरा बॉल है वो छोटा बड़ा ना हो, क्योंकि एक महंगी सेट है और 2-3 दिन चलने वाला मेरे को बनाना नहीं है, मेरे को प्रॉपर बनाना है। तो देख सकते हैं और मेरा बॉल तो मुझे फिक्स दिख रहा है, माइक्रोस्कोप में भी मेरे को फिक्स लग रहा है। बट दोस्तों यहाँ पे कुछ जो बॉल है वो छोटी बड़ी है। तो इस छोटी बड़ी बॉल को मेरे को बराबर करने के लिए मेरे को फिर से इसमें क्या करना पड़ेगा, अपना जो है ब्लेड चलाना पड़ेगा। देखिए मैं कैसे ब्लेड चलाता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो मेरा बॉल है वो अपना स्टेंसिल से ऊपर आ चुका है। तो आप समझ सकते हैं कि जो मेरा बॉल वो छोटा बड़ा है। तो देख सकते हैं दोस्तों कैसे मैंने यहाँ पे देखिए राइट हैंड साइड में 3 बॉल मेरे को छोटा लग रहा है, ये कोने में भी मेरे को छोटा बॉल लग रहा है। तो यही जो बॉल होते हैं वो ढंग से टच नहीं हो पाते हैं बोर्ड पे, इसीलिए जो मेरा क्या है प्रॉब्लम क्रिएट करता है। जब भी हम CPU बैठाते हैं तब हमारा जो CPU बैठा तो लेते हैं अच्छे से, बट वो काम नहीं करता, कभी चालू नहीं होता, कभी कैमरा का दिक्कत आता है, माइक का दिक्कत आता है, स्पीकर का दिक्कत आता है, बहुत सी दिक्कत आती है दोस्तों। तो आपको हमेशा मैं बता दूं, आप सिंगल रिवॉल्विंग में कभी भरोसा मत कीजिए, मल्टी रिवॉल्विंग में भरोसा कीजिए। देखिए मैं कैसे इसमें मल्टी रिवॉल्विंग कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं जो मैं फिर से इसमें हीट देने जा रहा हूँ। क्यों हीट दे रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि जो मेरा बॉल है वो बराबर हो सके। तो देख सकते हैं कैसे मैंने इसमें फिर से बराबर हिट दिया और जो मेरा बॉल था दोस्तों अब मेरा बराबर हुआ होगा, क्योंकि जो मेरा एक्स्ट्रा जो बॉल्स निकले थे, एक्स्ट्रा जो मेरा PPT पेस्ट निकला था वो मैंने ब्लेड से कटिंग करके बाहर निकाल चुका हूँ, जिससे कि मैं जब मेरा प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका होगा। अब मेरा जो बॉल बना होगा दोस्तों एकदम प्रॉपर सही तरीक़ा से गोल बना होगा, जिससे कि जब भी मैं इसे बोर्ड में बैठाऊँगा तो जितने भी उसके बॉल है, जितने भी उसका बॉर्ड का मैचिंग है वो बराबर हो सके। इसमें दिक्कत क्या है कि दोस्तों देखिए एक बार मैं इसको फिर से कटिंग कर रहा हूँ। तो देख सकते क्यों कटिंग कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें जब भी मैं किया जो हिट मारा तो यहाँ पे कोई ना कोई बॉल तो वो छोटी बड़ी हुई होगी। तो देख सकते हैं फिर से इसमें कटिंग किया। अब देखिए जो बॉल है मेरा प्रॉपर मेरे को लग रहा है, दिख रहा है सरफेस बराबर। अब मैं इसमें क्या करूँगा, थोड़ा सा अपना PPT पेस्ट अप्लाई कर दूंगा। देखिए ये PPT पेस्ट अप्लाई किया। ये PPT पेस्ट इसलिए अप्लाई कर रहा हूँ क्योंकि जो वहाँ पे छोटा जो छेद था बॉलिंग का वो पूरी तरीके से भर सके। अब मैं इसमें फाइनली अपना हीट मारूंगा। अब यहाँ पे जो मेरा हीट रहेगा दोस्तों वो रहेगा मेरा 280 और एयर रहेगा 1 पे। तो देखिए कैसे मैं इसमें रिबॉलिंग किया। अब ये देखिए अब जो मेरा बॉल बना वो निखर के आया, जो एकदम बेस्ट बॉल बन के आया, एकदम गोल ना छोटा ना बड़ा, कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम इशू क्रिएट नहीं होगा दोस्तों। अब जो ये CPU बैठाने के लिए तैयार हो चुका है एकदम कड़क जैसा। अब जब भी मैं इसको बैठाऊंगा अपने बोर्ड पे तो मेरा बोर्ड है वो प्रॉपरली तरीक़ा से काम करेगा। जो मेरा प्रॉपरली तरीक़े से बैठेगा, जो CPU के जितने भी सिग्नल्स होते हैं, जितने भी पैड होते हैं वो बॉल टू बॉल मैचिंग खाएगा और मेरा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा। तो देख सकते हैं अब मैं जो है अपना CPU को बाहर निकाल लूँगा स्टेंसिल से। थोड़ा सा पेट्रोल लेंगे या फिर थिनर भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पेट्रोल भी अभी तो 110 रुपये के आसपास हो चुका है 200 लीटर, और थिनर महंगा भी आता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप अपना पेट्रोल का यूज़ ही करें, क्योंकि पेट्रोल सस्ता भी है थिनर से। और यदि आप मैकेनिक का अपना थिनर लेते हैं तो महंगा आता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे कोई बॉल है जो कि यहाँ पे चिपका हुआ है और मैं इसे निकाल लेता हूँ, क्योंकि जब बॉल नहीं निकलेगा तो मेरा जब भी मैं अपना इसका यूज़ करूँगा बोर्ड में बैठाने के टाइम तो बॉल मेरा शॉर्टिंग हो जाएगा, कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। तो जितना हो सके आप CPU को ही क्लीन करें, CPU के हिप पर ही फोकस करें, कोई भी डस्ट नहीं रहना चाहिए, एकदम क्लीन और साफ़ रहना चाहिए जो मेरा CPU है। तो देख सकते हैं कि कैसे जो है अपन लोग CPU को क्लीन कर रहे हैं। और हमेशा याद रखिए CPU एकदम क्लीन चकाचक मक्खन के टाइप होना चाहिए। और यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा हीट दे रहा हूँ ताकि जो मेरा बॉल चिपका ना हो सरफेस पे, वो अपने जगह में प्रॉपर ढंग से चिपक सके। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जो मेरा बॉल है वो कैसे अपने जगह में फिक्स तरीक़े से बैठ चुका है। अब ये जो मेरा CPU है वो अपना बोर्ड पे बैठाने के लिए तैयार है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे पेस्ट ले लूँगा और यहाँ पे मेरे को थोड़ा सा जो है अपना बॉल मिसमैच था अपने जगह से, उसे PPT पेस्ट और हीट की सहायता से मैं इसे फिक्स कर लूँगा। तो दोस्तों ये जो मेरा CPU है बैठाने के लिए तैयार है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे अब मैं जो है अपना मेन बोर्ड को ले लेता हूँ और वहाँ पे भी चेक कर लूँगा जो मेरा बोर्ड है वो क्लीन है कि नहीं। पहले आइए बोर्ड पे आपको ले चलते हैं। ये देखिए दोस्तों ये मेरा बोर्ड है
और बोर्ड को तो वैसे मैंने क्लीन कर लिया था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो बोर्ड है वो देख के मैं अच्छे से चेक कर लेता हूँ कि इसमें भी कोई डस्ट ना हो, क्योंकि जब भी मैं CPU को इसमें बैठाऊँगा तो डस्ट के कारण जो बॉल है मिसमैच ना हो। तो एक बार अच्छे से चेक कर लूँ। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ यहाँ पे थोड़ा सा मेरा ब्लैक पेस्ट चिपका हुआ है, इसे मैं अलग कर दूँ चिमटी की सहायता से। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं येलो पेस्ट लूँगा दोस्तों। अब मैं डायरेक्टली जो मेरा CPU को बैठाऊँगा, तो चलिए थोड़ा सा येलो पेस्ट ले लेते हैं। येलो पेस्ट लेने के बाद जो मैं अपना CPU का जो बोर्ड का सरफेस है वहाँ पे मैं थोड़ा सा अप्लाई कर लेता हूँ। और अप्लाई करने के बाद डायरेक्टली जो है मैं अपना येलो पेस्ट है उसे फैला लूँगा, ताकि CPU जब भी बैठाऊँ तो इसमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। तो आप देख सकते हैं वीडियो पर बने रहें। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि एक लाइक का ही हमें इंतज़ार होता है। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी यूट्यूब फैमिली में आप जुड़ जाएँ, ताकि जब भी मैं ऐसी जो रिपेयरिंग की वीडियो है डालूँ तब आपको वो टाइम टू टाइम मिलती रहे। और बेल आइकन को भी दबाइएगा दोस्तों। अगर बेल आइकन को नहीं दबाएंगे तो मेरा जो वीडियो का नोटिफिकेशन जो संदेश है आप तक पहुंचेगा नहीं, और आप मेरे जो वीडियो से वंचित हो जाएंगे। और इसमें मेरा भी घाटा है, आपका भी घाटा है, क्योंकि आपको जब नॉलेज मिल रहा है दोस्तों तो नॉलेज लीजिए, चाहे वो जिस तरीक़े से भी हो। तो देख सकते हैं कैसे जो मैंने अपना CPU को बोर्ड पे बैठा लिया है। और दोस्तों यहाँ पे जो मेरा गोल्डन का जो पॉइंट है उसके अंदर भी अपना को CPU को रखना है। और चूँकि एक छोटी CPU होती है SME 7150, कोई बड़ी CPU होती नहीं है, तो आसान भी हो जाता है बैठाने के लिए। तो देख सकते हैं आप किस तरीक़े से जो मैंने अपना गोल्डन एरो के लाइन के अंदर में CPU को रखा है और इसे फिक्स कर रहा हूँ। तो दोस्तों थोड़ा सा अब हमें येलो पेस्ट अप्लाई करना है। यहाँ पे येलो पेस्ट अप्लाई करेंगे तो जो मेरा बॉल है वो अपने जगह में अच्छे से चिपकेगा। थोड़ा सा हीट देंगे। हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी बात यहाँ पे जो हीट आपको रखना है वो 320 के आसपास रखना है, और जो एयर है वो 2 पे रखना है। ये इससे ये जो बता रहा हूँ ये SMD का जो कंपनी है वो 857 DW+ है। तो देख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों मैं थोड़ा सिक्का को इधर ही ला लेता हूँ, ताकि जो मेरा UFS चिप जो लगा है यहाँ पे, MMC नहीं बोलूँगा उसको, UFS बोलूँगा, और जिसमें हीट ना पड़े और मेरा इसमें कोई रिबॉलिंग का टेंशन ना हो। तो इसलिए मैं जो है अपना उसमें सिक्का रखा हूँ। तो देख सकते हैं आप कैसे मैं इसमें हीट दे रहा हूँ। और हीट देने के बाद दोस्तों इसको एक बार चेक भी करेंगे कि जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है कि नहीं, क्योंकि कई वीडियो पे दिखा तो देते हैं काम करके, बट उसको फाइनली रूप से चालू करके दिखाते नहीं। तो ऐसा हमारी वीडियो में नहीं होगा, क्योंकि हम लोग प्रॉपर काम करते हैं अपने काउंटर में बैठ के। जो ये जितने भी हम लोग अपने वीडियो में अपने चैनल में वीडियो डालता हूँ वो टोटली कस्टमर का सेट होता है। और यदि आपको भी अपना जो है फ़ोन रिपेयर कराना हो तो मुझसे संपर्क कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं अपना डिटेल दे दूँगा। तो देख सकते हैं दोस्तों जो मेरा अपना CPU बोर्ड पे बैठ चुका है। अब चलिए दोस्तों, बोर्ड में बैठ चुका है, सब कैमरा वगैरह लगा लिए हम लोग, और इसको डायरेक्टली एक बार चेक करते हैं कि जो हमारा प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है कि नहीं। तो चलिए एक बार इस सेट को चार्जिंग पे लगाते हैं, और ये इसका फर्स्ट बूटअप होगा कि सेट चालू होता है कि नहीं, और जो कैमरा वगैरह इसका चालू होता है कि दूसरी। देखिए दोस्तों अपना जो है मेरा जॉब डन हो चुका है। मेरा सेट MI लोगो में आ चुका है, और ये मेरा चार्जिंग का भी लोगो आ चुका है, सेकेंड लोगो बोलूँ, और मेरा सेट यानी प्रॉपर चालू हो चुका है। तो चलिए इसे फर्स्ट बूटअप देते हैं। तो ये सेट देखते हैं लोडिंग लेता है कि नहीं, चालू होता है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों ये मेरा चार्जिंग का में तो चालू हो गया है। अब मैं पावर बटन जब प्रेस किया तो ये मेरा सेट फर्स्ट लोगो पे भी आ चुका है। अब देखते हैं ये सेकंड लोगो पे जाता है कि नहीं। नीचे में लिखा आ चुका है एंड्रॉयड पावर्ड बाय एंड्रॉयड करके, और मेरा सेट तो चालू हो गया। अब सेट चालू हो गया तो मेरा बंद होने का टेंशन भी ख़त्म हो गया दोस्तों। अब मेरा टेंशन सबसे बड़ी बात होगी जो मेरा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है कि नहीं। तो चलिए उस जो प्रॉब्लम था तो उसको देखेंगे, वीडियो पर बने रहे। और यहाँ पे सेकंड लोगो में भी आ चुका है दोस्तों। यहाँ पे नीचे में जो है लोडिंग का ऑप्शन दिखा रहा है, और मतलब कि जो मेरा सेकंड लोगो भी जनरेट हो चुका है, मतलब मेरा सेट चालू हो सकता है। चलिए पहले पूरा चालू होने। तो देखिए दोस्तों मेरा सेट पूरा तरीक़ा से चालू हो चुका है। अब यहाँ पे हम जो हमारा प्रॉब्लम था, जो हमारा डर था
कि सेट चालू होगा कि नहीं, वो तो ख़त्म हो चुका। तो डायरेक्टली मैं इसका कैमरा को ही ऑन करूँगा। तो देखिए दोस्तों, कैमरा ऑन किया, अब देखते हैं कि जो मेरा प्रॉब्लम है सॉल्व हुआ है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो मेरा बैक कैमरा वो ऑन हो चुका है। यहाँ पे फ्रंट कैमरा चालू करता हूँ, ये देखिए ये जो मेरा फ्रंट कैमरा वो भी चालू हो चुका है। ये मेरे महेंद्र भैया बैठे हैं पीछे में, और आप देख सकते हैं जो मेरा कैमरा है मोबाइल से शूट कर रहा हूँ वो भी है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये जो मेरा बैक कैमरा भी चालू अच्छे तरीके से काम कर रहा है, यानी कि प्रॉपर ये फ्रंट कैमरा चालू कर दिया। ये देखिए थोड़ा सा मैं भी दिख रहा हूँ इसमें, और ये फिर बैक कैमरा चालू कर दिया। और कैमरे में आना अच्छी नहीं लगता दोस्तों। अभी आप लोग जब मेरे 1000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे और तब मैं अपना फेस रिव्यू करूँगा। तो आप देख सकते हैं जो मेरा प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो चुका है। तो एक बार इसका बेसबैंड भी चेक कर लेते हैं, ताकि इसमें नेटवर्क वगैरह दिक्कत इशू मत आए। तो इसका जो बेसबैंड है उसको भी चेक कर लेते हैं, जिसमें ऑल स्टेट्स में जानेंगे। और यहाँ पे अपन लोग यहाँ देख दो, यहाँ जो मेरा बेसबैंड है वो भी ओके चुका है। तो देखिए दोस्तों, हमारा जो प्रॉब्लम था वो प्रॉपर्ली तरीके से सॉल्व हो चुका है। इसका IMEI नंबर भी चेक कर लेंगे एक बार, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि मेरी आने वाली